हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल टेक्नोबॉय अमन और मेरा नाम है अमनदीप। सो दोस्तों, आई होप आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो मेरे चैनल को शेयर ज़रूर करना अपनी कम्युनिटी के साथ, ताकि उनको भी जो नॉलेज आपको मिल रही है और जो मैं आपके साथ सीख रहा हूँ और भी नई चीज़ें वो आपके साथ शेयर करता रहूँगा और आपकी कम्युनिटी में भी वो चीज़ें फैलती रहेंगी। सो दोस्तों, ये वाली वीडियो में मैं क्या बात करने वाला हूँ, जो मुझको कमेंट्स आते हैं, रेगुलर कमेंट्स आते हैं और जो मैंने प्रॉब्लम देखी हुई है साइकिल में, स्पेशली माई बाइक और ST20 में, उसके बारे में मैं बात करूंगा। सो दोस्तों, जो रेगुलर एक मैंने देखा है, काफ़ी सारे कमेंट्स आ चुके हैं और मैंने जब स्टोर में था, ठीक है, जब मैं इनको डील करता था साइकिल्स को, तो मैंने तब भी देखा है ये जनरल कंप्लेंट लोगों की रहती थी। तो मुझको पता है यानी कि ये चीज़ प्रॉब्लम है या नॉर्मल है या क्या चीज़ है। सो दोस्तों, एक चीज़ क्या होती है, जब हम पैडलिंग करते हैं स्पेशली माई बाइक के साथ, ठीक है, जब साइकिल चला रहे हैं तो बिल्कुल अगर शांत जगह पे हैं, शांत जगह पे मॉर्निंग टाइम कर रहे हैं, कोई आसपास ट्रैफिक नहीं है, बिल्कुल एकदम शांत है, नेचर की आवाज़ आप सुन सकते हो, तो क्या होता है कॉन्स्टेंटली टक टक की आवाज़ आती है। ठीक है, वो जो टक टक की आवाज़ है वो दो जगह से आ सकती है, मोस्ट प्रोबेबली उन्हीं दो जगह से ज़्यादातर साइकिल्स में आती है। अगर कोई और कोई दिक्कत है तो उसको एक बार देख के फिर चेक करना पड़ता है कहाँ से आ रही है। तो सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़ मैंने देखी है, जो सिंगल स्पीड, जो बिना गियर वाले साइकिल लोग बोलते हैं, और वो बिना गियर वाले नहीं होते, क्योंकि एक गियर आगे और एक गियर पीछे लगा तो होता ही है। ठीक है, यानी ये होता है सिंगल स्पीड, वन स्पीड, यानी वो एक ही स्पीड का साइकिल है, एक ही स्पीड का उसमें गियर लगा हुआ है और उसको आप चेंज नहीं कर पाओगे चलाते वक्त, उसको बोलते हैं सिंगल स्पीड। और जो गियर वाला साइकिल होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं मल्टीपल स्पीड या मल्टी स्पीड। आगे 2 या 3 गियर होते हैं, पीछे होते हैं ज़्यादा गियर, पीछे होते हैं 5, 6, 7, 8, 9, 10, बहुत महंगी साइकिल में 11 या 12 तक गियर होते हैं। ठीक है, तो ये वाला सिंगल स्पीड साइकिल है। माई बाइक जब भी आप ज़्यादातर आप बिल्कुल नोटिस अगर करोगे, बिल्कुल एकदम शांत माहौल होगा, तो आप नोटिस करोगे जो पीछे वाला फ्री व्हील है वहाँ से आवाज़ आती है। जो ये वाला गियर होता है ना पीछे वाला, ये माई बाइक में आता है, जो इसके टीथ होते हैं, जो इसके दंदे होते हैं, वो आता है लगभग 18 टीथ वाला। तो जब आप इसको साइकिल को चलाते हो एकदम शांत माहौल में, तो फ्री व्हील से आवाज़ आती है, टक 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 टकाटक टकाटक, ऐसे आती है आवाज़। सो दोस्तों, अगर आपने माई बाइक ली है, ST20 ली है, या आपने रिवर साइड जो सिंगल स्पीड वाला मॉडल आता है वो भी अगर आपने लिया है, तो उसमें भी ये आवाज़ आनी कॉमन चीज़ है। तो उसको आप दिक्कत नहीं बोल सकते, प्रॉब्लम नहीं बोल सकते, उसके साथ आपको जीना सीखना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप मार्केट से भी आप लेके उसको लगाते हो, पहले मुझको लगता था कि जो कंपनी साथ में प्रोवाइड करती है सिर्फ उसी में आती है आवाज़, मार्केट में वाले जो फ्री मिले उसमें नहीं आती, बट ऐसा नहीं है, उसमें भी हल्की सी आवाज़ होगी, थोड़ी सी कम या किसी में ज़्यादा हो सकती है। तो ये वाली चीज़ जो है, ये वाली दिक्कत है, ये दिक्कत नहीं है, ये यानी नॉर्मल चीज़ है। अब ये जो इंजीनियर्स हैं, जो इसका मैन्युफैक्चरर है फ्री व्हील का, वो ही समझा सकता है कि ये आवाज़ आती क्यों है। ठीक है, तो दोस्तों, अगर आपके न्यू साइकिल के साथ ऐसा हो रहा है तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई प्रॉब्लम की चीज़ नहीं है, साइकिल को कुछ नहीं होने वाला, आप आराम से चलाओ। अब जब ट्रैफिक होता है, जब आवाज़ होती है, ठीक है, गाड़ियों की, हॉर्न की, तो नॉर्मल वो आवाज़ सुनती नहीं है, सिर्फ आपको मॉर्निंग में ही आवाज़ सुनेगी, तो वो चीज़ की दिक्कत नहीं है। तो आप टेंशन मत लो, ज़्यादा फालतू में आपको स्टोर जाने की ज़रूरत नहीं है। और एक और चीज़ है दोस्तों, जब माई बाइक आती थी, ठीक है, अभी तो माई बाइक में जो होता है, जो बॉटम ब्रैकेट होता है, जो सेंटर सेट बोलते हैं कि सेंटर सेट बोल देते हैं, जो बॉटम ब्रैकेट होता है वो आता है सील्ड कार्ट्रिज वाला। ठीक है, जो उसमें बेरिंग होते हैं वो सील्ड होते हैं। तो अगर आपका बॉटम ब्रैकेट हल्का सा लूज है या प्रॉपरली अच्छे तरीके से वो टाइट नहीं किया हुआ है, अगर रॉन्ग टाइट किया हुआ है, तो क्या हो सकता है, आपके बॉटम ब्रैकेट से भी आवाज़ आ सकती है। या अगर आपने काफ़ी पुराना माई बाइक लिया हुआ है 2 साल 3 साल पहले, तब क्या होता था, तब सील कार्ट्रिज वाले बीच में आने बंद हो गए थे, तो कंपनी ने बीच में प्रोवाइड किए थे जो 6 पीस बॉटम ब्रैकेट होते हैं। उसमें क्या होता है, उसमें अगर आप उसको खोलो, कप और कोन होते हैं, उसको खोलो
जाता है, उसके अंदर एक केज्ड बेरिंग होते हैं, जो बेरिंग होते हैं, गोलियां होती हैं बॉल बेरिंग, वो एक केज के अंदर होती हैं, उसमें से ऐसे निकल जाती है रिंग छल्ला सा, ठीक है। फिर एक एक्सेल होता है, एक्सेल, ठीक है, लोहे का बिल्कुल सॉलिड, अंदर सा थोड़ा सा हॉलो भी होता है, बिल्कुल होता है। फिर दूसरी साइड भी बेरिंग होता है और फिर कप होता है, ठीक है। वो होता है 6 पीस अरेंजमेंट बोलते हैं उसको, ठीक है, 6 पीस बॉटम ब्रैकेट। तो अगर उस वाले बॉटम ब्रैकेट में भी 6 पीस बॉटम ब्रैकेट में भी अगर डस्ट चली गई है, ठीक है, या जो केज बेरिंग है, जो उसकी केज है वो टूट के अंदर गिरनी शुरू हो गई है, या बॉटम ब्रैकेट भी लूज हो गया है, तो उससे भी आवाज़ आ सकती है। उसमें आवाज़ ऐसी आएगी, जब आप पैडल करोगे एक जगह पे आएगी, टक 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 टक, ठीक है, वो आवाज़ आ सकती है, ठीक है। तो उसमें क्या, अगर आपका 6 पीस बॉटम ब्रैकेट है वो खुलेगा, सारी ग्रीस क्लीन होगी, उसको दोबारा से रीग्रीस किया जाएगा, फिर दोबारा से उसको बंद कर देंगे, फिर वो आवाज़ आनी बंद हो जाती है। अगर सील्ड बॉटम ब्रैकेट है तो अगर आपका सील्ड बॉटम ब्रैकेट में कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ उसकी जो टाइटनेस है वो अगर थोड़ी लूज हो गई है, उसको सिर्फ प्रॉपर टाइट करेंगे, वो आवाज़ आनी बंद हो जाएगी, अगर आपके बॉटम ब्रैकेट से आवाज़ आ रही है तो। हाँ, अगर बॉटम ब्रैकेट से आवाज़ आ रही है, ठीक है, तो जब आप पैडल करोगे, जब वो आवाज़ आती है तो आपको पैर में वाइब्रेशन हल्की सी फील होगी, जब टक होगा तब आपको पैर में पता लगेगा हाँ वाइब्रेशन भी आएगा ऊपर की तरफ, ठीक है। और जो फ्री व्हील की आवाज़ होती है, टक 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 या टका टक टका टक टका टक टका टक, वो आपको पैरों में वाइब्रेशन फील नहीं होने वाली। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो, आप सुनने की भी कोशिश कर सकते हो, चलाते हुए तो ऐसे नीचे करके पीछे से आ रही है या आगे से आ रही है, ठीक है। तो अगर पीछे से आ रही है बिल्कुल दिक्कत नहीं है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। अगर फ्रंट से आ रही है तो आपको मैकेनिक के पास लेके जाना चाहिए, आप वो चीज़ घर पे नहीं कर सकते, क्योंकि उसके लिए प्रॉपर टूल्स चाहिए, प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, कितना उसको टाइट करना है, कितना नहीं करना है, और जो उसके लिए टूल्स भी होते हैं वो भी थोड़े महंगे होते हैं, इसलिए हम घर पे नहीं पंगे ले सकते। कम से कम आपको क्रैंक को खोलोगे, एक टूल हो गया, क्रैंक को बाहर निकालोगे, दूसरा टूल हो गया, फिर बॉटम ब्रैकेट को आपने टाइट करना है, उसके लिए एक और टूल हो गया, उसको घुमाना है उसके टूल को, उसके लिए एक और टूल हो गया, 4 टूल तो इधर ही आ गए। तो 4 टूल, वो वाले 4 टूल होंगे लगभग, अगर आप अच्छी कंपनी को लोगे तो 7-8 हज़ार के वो आ जाएंगे, तो माई बाइक से महंगे टूल्स हो जाएंगे, तो वो चीज़ आप घर पे नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसीलिए आपको अच्छे मैकेनिक के पास लेके जाना पड़ेगा साइकिल, अगर बॉटम ब्रैकेट को दिक्कत है, ठीक है। सो दोस्तों, यही 2 मेजर चीज़ें होती हैं माई बाइक में, या ST20 में हो सकती है, ठीक है, या रिवर साइड 100 में भी हो सकती है, या रिवर साइड 50 में भी हो सकती है, ये चीज़ें, ठीक है। तो आप आराम से उस चीज़ को एनालाइज करके आप डिसीजन ले सकते हो कि ये कौन सी आवाज़ है, और उसको रिपेयर करवा सकते हो। अगर फ्री व्हील है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिंदास। और कई बार क्या होता है, आप अगर हैंडल है, ठीक है, कई बार हैंडल से टक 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 ऐसी आवाज़ आती है, ठीक है, तो उसमें भी जो आपका जो हेडसेट है वो या तो लूज है, अगर लूज है आपने फ्रंट ब्रेक लगानी है, ऐसे हिला के देखना है, अगर आपको फील हो रहा है, यहाँ हाथ लगा के देख लो, अगर आपको फील हो रहा है मूवमेंट है इधर, तो आपका हेडसेट लूज है, उसको आपने टाइट करना है, ठीक है। और अगर आवाज़ भी आ रही है तो उसको रीग्रीसिंग करने की ज़रूरत है। सो दोस्तों, आई होप आपको ये चीज़ें समझ आ गई होगी जो मैंने समझाई। तो फ्यूचर में अगर आप में से कोई ऐसा कमेंट करेगा तो मैं आपको यही वीडियो शेयर कर दूंगा। सो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बस इतना ही दिखा सो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने यही प्रॉब्लम डिस्कस करनी थी। और आज संडे था, ठीक है, संडे वाले दिन आज मैं बिल्कुल शॉर्ट्स और स्वीट राइड मैंने मॉर्निंग की। सूरज सनराइज हो गया था, सूरज उग गया था, बट जो बादल थे, बादल काफ़ी थे, और बीच बीच में थोड़ी थोड़ी सनराइज बिल्कुल यानी हेज सी थी, ठीक है, थोड़ी धुंध टाइप सी थी, मॉइस्चर था हवा में, तो ऊपर सूरज भी था, थोड़ा से बादल थे, बड़ा मज़ा आया राइड करने में। आराम से मैं 9 साढ़े 9 घर पहुंचा, और आराम से मैंने 35 किलोमीटर राइड किया, बट मैंने स्ट्रावा पे रिकॉर्ड की लगभग 30 किलोमीटर राइड, यानी घर से दूर मैंने स्टार्ट किया और घर के थोड़ा दूर ही मैंने स्टॉप कर दिया था, इसलिए 35 से नीचे रिकॉर्ड हुआ। बट मज़ा बहुत आया आज वाली राइड पे, और काफ़ी टाइम मैंने लगा दिया आज राइड करने में, और काफ़ी स्लो था। एवरेज स्पीड थी मेरी 13 से ऑलमोस्ट नीचे की, ठीक है, 13 क्योंकि बीच में
हमने काफ़ी बार रोड क्रॉस किए, ठीक है, थोड़ा सा पैदल भी चले, बीच में कंस्ट्रक्शन थी काफ़ी ज़्यादा, वो यानी पत्थर होते हैं ना, पत्थर रोड़ी, वो डाली थी रोड पे, तो ऐसी वाली राइड की थी, तो बड़ा मज़ा पड़ा यार राइड करने का। तो दोस्तों आप भी नीचे कमेंट करो, आप डेली कितना किलोमीटर साइकिल कर रहे हो, आज आपने कितने किलोमीटर राइड की, तो मुझको कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझको अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के, और मैं कोशिश करता हूँ आपके सभी कमेंट्स का मैं रिप्लाई दे सकूँ, क्योंकि अभी मेरा चैनल बहुत छोटा है, तो बहुत ज़्यादा कमेंट्स नहीं आते, तो मैं बड़े आराम से कमेंट का रिप्लाई दे पाता हूँ। और आपके साथ एक कनेक्शन भी बहुत अच्छा फील होता है, आपके साथ बातें करने का, आपके साथ आपका एक्सपीरियंस आप मेरे से शेयर करते हो और मैं आपसे बातें करता हूँ, बड़ा मज़ा आता है आपसे चीज़ें शेयर करने का। सो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों प्लीज़ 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 लाइक करना मत भूलना, क्योंकि वो ही चीज़ मुझको मोटिवेट करती है इस वीडियो को और आगे लेके जाऊं, एक और लेवल पे लेके जाऊं, आपके साथ और न्यू चीज़ें शेयर करूं। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और जो बंदे नए हैं वो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। और फ्रेंड्स अपने कम्युनिटी में मेरी वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा चैनल बहुत छोटा है, ठीक है, तो जो मेरी वीडियोज़ हैं वो आगे रेकमेंड बहुत कम होती हैं, बड़ी मुश्किल से रेकमेंड होती हैं। मैं आपकी तरफ से मेहनत कर रहा हूँ, अपना जो काम का टाइम है, काम के टाइम से थोड़ा टाइम अलग से निकाल के आपके लिए ये चीज़ें लेके आ रहा हूँ, तो मुझको ऑटोमेटिकली टाइम नहीं मिलता इन चीज़ों को उतना ज़्यादा आगे शेयर करने का या प्रॉपरली कम्युनिकेट करने का सबको। बाकी मैं भी अपनी कम्युनिटीज़ में ये शेयर कर देता हूँ, आप भी प्लीज़ शेयर करना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए हैप्पी साइकिलिंग और बाय बाय।